पीर की शाम रात से जुमेरात के दौरान बेशतर सियाहती मकामात यानी दीर, चित्राल, स्वात, नारान, कागान, वादी नीलम, मरी, गिलियात में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है, जबकि जुम्मे के रोज़ मतला जज़वी अबरआलूद रहने का इम्कान है। ज़ियारत में पीर से जुम्मे के रोज़ तक मौसम खुश्क और मतला जज़वी अबरआलूद रहने की तवक्को है।